Hello students, so I am going to give you the solution of test 1 conducted on 9th May 2021, right? So coming on to our first question, the first question says that an electric dipole consists of two opposite charges of, so Q can be written as plus minus of 2 into 10 to the power minus 6 coulomb, separated by a distance of 3 centimeters. So the distance of 3 centimeters here. It is placed in electric field, so the electric field is given into 2 into 10 to the power 5. So Newton per coulomb. Determine the maximum torque on the dipole. Okay. Now, if we talk about the maximum torque, so the maximum torque is given as PE sine theta, and in case of theta, we are going to write 90. So the maximum torque would have a value of P into E. Okay. Now, we know that P equals to Q into distance between the two charges. So the tomax is a Q into 2L into E sine 90 has to be the value of 1, right? So 2 into 10 to the power minus 6 into 3 into 10 to the power minus 2 into 2 into 10 to the power 5. 2 to the 4th is 12 into 10 to the power minus 3 Newton. Okay, so this will be the answer. So the answer counted for marking would be 12 into 10 to the power minus 3 Newton meter. Now coming on to our next problem. So next problem here says that electric field is defined in terms of Q naught, a small positive charge. First of all, understand that this particular Q naught here we are talking about is a test charge, not the source charge. Okay, this is the test charge, not the source charge. So as per the concept, if we go that this is the source charge, this is the test charge, this has a distance of r, okay, and would be r cap is the direction. So we can write F vector is equals to K capital Q, Q naught r cap upon r square. And if we write E vector, we can write limit of Q naught tending to 0, okay, F vector upon Q naught, right? So K, Q, Q naught, R cap, R square upon Q naught cancel. So the E vector can be written as K, Q, humare paas kitna? Ye ho jayega R cap upon R square. Dhyan rakha jaye ki Q jo hai wo source charge hai, theek hai, aur jo Q naught hai wo test charge hai, theek hai. Ab agar hum baat kar rahe hain ki in place of Q naught, ठीक, if we put minus Q naught, अगर हम minus Q naught put करोगे, तो जिसने कहा कि F vector तब लिखा जाएगा K into Q into minus of the Q naught R cap upon R square, ठीक, और E vector तब defined होगा K into Q into minus of the Q naught into R square, ठीक है, upon R square R cap, ठीक. अब आप कहोगे कि यहाँ पे माइनस साइन क्यों पुट करते हैं, आपने तो कहा था वेक्टर क्वांटिटी के फॉर्मूले में नहीं पुट करते हैं. ध्यान से सुनो, वेक्टर क्वांटिटी के फॉर्मूले में जब अपन लोग वेक्टर फॉर्म नहीं लिखते हैं, सिंपल सिर्फ की स्केलर फॉर्म लिखते हैं, तब हम कभी पुट नहीं करते हैं. लेकिन जब हम वेक्टर फॉर्म लिखते हैं तो हम पुट कर सकते हैं, ठीक. हमने यहाँ पुट करा, ये हो गया माइनस ऑफ द क्यू नॉट, ये कैंसिल हो गया, और ये तुम्हारे पास कैंसिल हो गया ई वेक्टर, तो के क्यू तुम्हारे पास आर कैप अपॉन तुम्हारे पास आर स्क्वायर. ये फॉर्मूला आया, यही फॉर्मूला पहले भी था, यही फॉर्मूला अभी भी है, मतलब मैग्नीट्यूड सेम है और डायरेक्शन भी बिल्कुल सेम. तो इसका आंसर जो काउंट होगा वो काउंट होगा ए, ठीक है. अब कई लोग कहेंगे कि इसका आंसर बी होना चाहिए, मतलब बात ध्यान से सुनिएगा. अगर आप ये बोलते हो कि इसका आंसर बी होना चाहिए, तो देखिए, अगर आप क्यू नॉट को सोर्स चार्ज मानते हैं, ठीक है, क्यू नॉट को सोर्स चार्ज अगर मानते हैं, ध्यान से सुनना, सोर्स चार्ज की बात हो रही है, तो यार अगर सोर्स चार्ज मानते हैं तो यार ये क्यू नॉट होता, मैं कहता कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स बाहर की तरफ निकल रही हैं, ठीक है ना, तो हमने कहा ठीक है. और अगर इसने कहा कि मान लो कि हम लोग अब इसकी जगह जो है माइनस क्यू नॉट पुट करते हैं, और ये भी हमारा जो है सोर्स चार्ज कहलाता, इन दैट पर्टिकुलर केस वी कैन से दैट ये माइनस क्यू नॉट है, मतलब नेगेटिव चार्ज है, तो फील्ड लाइन्स इसकी तरफ आ जाएंगी, फील्ड लाइन्स टूवर्ड्स द चार्ज आ जाएंगी. जब तुम्हारे पास माइनस सोर्स चार्ज होगा, फील्ड लाइन्स अवे फ्रॉम द चार्ज जाएंगे जब वो पॉजिटिव सोर्स चार्ज होगा. यहाँ पर टेस्ट चार्ज की बात हो रही है, ठीक है,
यहाँ पे टेस्ट आर की बात हो रही है। उसने क्या बोला, इसने कहा कि अगर तुम्हारे पास क्यू भी पॉजिटिव और क्यू नॉट भी पॉजिटिव है, ठीक है, तो ई वेक्टर, ठीक है, और एफ वेक्टर, ठीक है, विल हैव सेम डायरेक्शन। इनके पास कैसी डायरेक्शन होगी, इनके पास सेम डायरेक्शन होगी, ठीक है। अगर q स्टिल ग्रेटर देन जीरो है और ये माइनस क्यू नॉट हो गया, ठीक है, मतलब कि क्यू नॉट लेस देन जीरो है, तो इसने कहा कि f वेक्टर will be towards कैपिटल q एंड e वेक्टर विल बी अवे, राइट। ये इसका कॉन्सेप्ट बनेगा। तो अगर हम q नॉट को सोर्स चार्ज मान के क्वेश्चन सॉल्व समझते तो फिर हम ये कहते हैं कि आंसर b होगा, नहीं तो फिर आंसर इसका a होगा, ठीक है। तो कई लोग इसमें कंफ्यूजन आएगा, इसी को क्लियर करिएगा। अब देखिए अगला सवाल क्या कहता है। अगला सवाल यहाँ पे ये कहता है, ऑब्टेन द डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ, हमें पता है कि जब फोर्स का फॉर्मूला लिखते हैं तो आता है k q1 q2 अपॉन तुम्हारे पास r स्क्वायर, इसमें जो k होता है वो होता है 1/4πε0, तो ε0 जो है वो होगा 1/4πk, ठीक है। हम लोग को ये पता है कि k का यूनिट होता क्या है, ये होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर, ठीक है, ये होता है इसका यूनिट। इसने कहा ठीक है ε0 का यूनिट क्या होगा, कूलम स्क्वायर अपॉन हमारे पास न्यूटन मीटर स्क्वायर। हमने कहा ठीक है, अब बात अगर न्यूटन की करें तो ये होता है किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ML, ठीक है, T-2, राइट, ये हो जाएगा इसमें, ठीक है। और कूलम का कितना हो जाएगा, कूलम का हो जाएगा AT, ठीक है, और मीटर कितना हो जाएगा लेंथ। तो इसने क्या बोला, इसने कहा कि AT का हमारे पास होल स्क्वायर और ये हो जाएगा तुम्हारे पास ML T-2, ठीक है, और ये हो जाएगा L का स्क्वायर, ठीक। तो अब यहाँ पे M तो कोई और है नहीं, तो M-1 हो गया L, और ये तुम्हारे पास L³, राइट, तो ये हो गया L-3, टी की और -2 और टी की और +2, तो ऊपर जाने वाला है टी की और +4 होने वाला है, ये हो जाएगा A² और टी की और +4, ओके। सो दिस वुड बी द आंसर काउंटेड फॉर मार्किंग। नाउ नेक्स्ट, अ पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल मूविंग अलोंग एक्स एक्सिस with the certain velocity enters a uniform electric field along positive y-axis, okay, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं। तो हमने क्या बताया, हमने कहा कि भाई ऐसा है कि ये तुम्हारे पास एक कोई जोन रहा होगा, ठीक है, और इस जोन में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो पॉजिटिव y-axis से डायरेक्टेड होगी, और एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल जो है वो हमारे पास यहाँ पे ux = u0 से एंट्री मारा है, ठीक है, वो ux = हमारे पास u0 से यहाँ पे एंट्री मारा है इसने। हमने कहा ठीक है, अब इसने कहा कि बताओ वर्टिकल वेलोसिटी चेंज होगी या हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी चेंज होगी, इसको समझने का क्या तरीका है। तो समझने का ये तरीका है कि ये जानना तो सीधे आता था, ठीक है, पर असलियत में ये जाएगा तुम्हारे पास कुछ इस तरीके से, ठीक, ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव चार्ज प्लेट मान लो, ठीक है, और ये अपनी पॉजिटिवली चार्ज प्लेट मान लो। हमने कहा ठीक, अब इसने कहा कि ये हमारा जो चार्ज पार्टिकल है, इस चार्ज पार्टिकल पे जो फोर्स लगेगा वो फोर्स लगेगा तुम्हारे पास इधर की तरफ, कितना, ये हो जाएगा q × तुम्हारे पास e, ठीक है, qe फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा। हमने कहा ठीक है, तो हमने कहा कि तुम्हारे पास जो ex है वो कितनी है, वो जीरो है, जो ey है वो कितनी है, वो तुम्हारे पास e, जो ey है इलेक्ट्रिक फील्ड अलोंग वाई डायरेक्शन वो e है, ठीक है। तो हमने क्या बताया, हमने कहा कि समेशन fx = लिखते हैं तो हम लिखेंगे m into ax, ठीक है, ये हम लिखेंगे q into तुम्हारे पास ex = m into तुम्हारे पास ax, तो ex तो हो गई जीरो, तो ax हो गया जीरो, ठीक है, अब ax जीरो हो गया। हमने कहा ठीक है, समेशन fy हमने लिखा तो ये हो गया m into तुम्हारे पास ay, राइट, तो ये हो गया q into तुम्हारे पास ey, ये हो गया m into तुम्हारे पास ay, q into e/m, ये हो गया है तुम्हारे पास ay, ठीक, अब समझिएगा जरा। अब इसने क्या बोला, इसने कहा कि हम लोग को पता है कि vx = होता है ux + तुम्हारे पास ax × t, ax तो हो गया जीरो, तो vx की वैल्यू ही ux की वैल्यू होगी जो कि u0 के बराबर होगी, मतलब हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, मतलब कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो होगी वो तुम्हारे पास कैसी होगी, वो तुम्हारे पास अनचेंज होगी, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, आई बात समझ में, ठीक। अब अगर हम बात करते हैं इसकी, तो इन्होंने कहा कि vy = uy + तुम्हारे पास ay × t,
ठीक है, अब जो ए वाई है, ठीक है, ये ए वाई तुम्हारे पास क्यू इंटू ई वाई तुम्हारे पास एम हो गया इंटू टी, और यू वाई कितना था, इन्होंने कहा जब उसको फेंका गया था तो हॉरिजॉन्टली फेंका गया था, ठीक है, इसको वर्टिकली नहीं कोई वेलोसिटी दी गई थी, उस हिसाब से यू वाई की वैल्यू हो गई 0, जिसका मतलब ये हो गई 0, ठीक है। तो वी वाई की वैल्यू कितनी आ गई, वी वाई की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास कितना, ये आ गया क्यू ई अपॉन एम इंटू तुम्हारे पास टाइम, आई बात समझ में, ठीक। इसने कहा कि यू वाई कितनी थी, यू वाई थी 0, वी वाई क्या है, वी वाई यू वाई के बराबर नहीं है, वी वाई की वैल्यू है क्यू ई बाय एम इंटू टी, मतलब कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी में तो कोई चेंज नहीं आया, ठीक है, वर्टिकल वेलोसिटी चेंज, वर्टिकल वेलोसिटी क्या, वर्टिकल वेलोसिटी चेंज, वर्टिकल वेलोसिटी तुम्हारे पास जो है चेंज हो गई, तो वर्टिकल वेलोसिटी चेंज हो गई है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी में किसी भी तरीके का कोई भी चेंज नहीं आया, तो हम कहेंगे कि वर्टिकल वेलोसिटी चेंजेस बट हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रिमेंस कांस्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो कमिंग ऑन टू आवर नेक्स्ट प्रॉब्लम, दिस इज अ सिलिंड्रिकल पार्ट, ठीक है, ये कोई एक हमने बना के रखा हुआ है, तो हमने इसको ऐसे बना लिया है अपने समझने के लिए आसानी से, ऐसे बन लीजिए, ठीक है, ये हमने यहाँ पे इसको बनाया इधर की तरफ, और हमने क्या कहा, हमने कहा कि ये तुम्हारे पास नेगेटिव एक्स एक्सिस है और ये तुम्हारे पास पॉजिटिव एक्स एक्सिस, राइट। सो हमने कहा कि ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे कंसीडर कर लेते हैं इधर की तरफ, तो ये हम लोगों ने यहाँ पे ले लिया, ठीक, और इसको हमने यहाँ पे बना लिया क्या, ये हमने बना लिया इधर वाला पार्ट, और ये हमने बना लिया है तुम्हारे पास इधर वाला पार्ट, ठीक। ज़रा समझिएगा, इन्होंने कहा कि एक हॉलो सिलिंड्रिकल बॉक्स है जिसकी लंबाई 1 मीटर है, एरिया क्रॉस सेक्शन 25 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो हमने कहा ठीक है, लंबाई तुम्हारे पास 1 मीटर है देख रखी, दे रखी है, और ये 25 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया है, ठीक। इलेक्ट्रिक फील्ड इन्होंने बोली है जो कि है 50 तुम्हारे पास एक्स आई कैप, अब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो फंक्शन ऑफ तुम्हारे पास एक्स हो गया, तो ये क्या है, ये तुम्हारे पास वेरी कर रही है विद एक्स, है ना, एक्स के साथ वेरी कर रही है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कॉन्स्टेंट नहीं है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड कॉन्स्टेंट नहीं है, इसकी वैल्यू वेरी करती जा रही है। मान लेते हैं इसे एम प्लेन मान लेते हैं, इसे तुम्हारे पास एन प्लेन मान लेते हैं, तो हमने कहा कि अगर प्लेन तुम्हारे पास एम की बात करें तो जो ई एम की वैल्यू है वो कितनी होगी, वो होगी 50 इंटू तुम्हारे पास एक्स एम, ठीक है ना, और 50 इंटू एक्स एम है, और अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो हम लिख सकते हैं 50 इंटू एक्स एम की वैल्यू कितनी होगी, सिंपल सी बात है, ओरिजिन से लेकर के इस प्लेन की वैल्यू 1 है, तो ये होगी एक्स एम की वैल्यू होगी तुम्हारे पास 1, और जो एक्स एम वैल्यू होगी वो होगी तुम्हारे पास 2, 1 + 1 = 2, तो ये हो गया 1, और तुम्हारे पास आई कैप, ये हो गया 50 तुम्हारे पास आई कैप। सिमिलरली यदि बात प्लेन एन की करेंगे तो ये हो जाएगा ई एम, और ये हो जाएगा ई एन, ये हो जाएगा 50 तुम्हारे पास एक्स एन, ठीक है। अगर हम बस की बात करेंगे तो ई एन वेक्टर इज इक्वल्स टू 50 इंटू एक्स एन की वैल्यू 2 आई कैप, राइट, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास 100 आई कैप, तो ये हो गया तुम्हारे पास 50 आई कैप, ये हो गया तुम्हारे पास 100 आई कैप। बात अगर अब की जाए कि नेट फ्लक्स थ्रू द सिलेंडर कितना होगा, तो सिंपल सी बात है, मैं निकालूंगा फाई नेट, ठीक है, फाई नेट आ जाएगा तुम्हारे पास फाई एम प्लस तुम्हारे पास कितना फाई एन, ठीक है, ये हो जाएगा ई एम वैक्टर डॉट तुम्हारे पास ए एम वैक्टर, ठीक, ये हो जाएगा तुम्हारे पास ई एन वैक्टर डॉट तुम्हारे पास ए एन वैक्टर, ठीक है। अगर ये बात तो साफ है कि जो ए एम वैक्टर होगा वो होगा तुम्हारे पास इधर की तरफ, ठीक है, और जो तुम्हारे पास ए एन वेक्टर होगा वो होगा तुम्हारे पास इधर की तरफ। अब कोई कहता है कि मैं एंगल जान जाऊंगा तो मैं वेक्टर फॉर्म में ना लिखूँ, स्केलर फॉर्म में लिखूँगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप लिख लीजिए। तो इसने कहा कि ए एम वेक्टर को कैसे लिखेंगे, 25 × 10⁻⁴ m² में करना पड़ेगा, और ये हो जाएगा आई कैप, वो भी नेगेटिव डायरेक्शन में, और ए एन वेक्टर को कैसे लिखेंगे, 25 × 10⁻⁴, ये हो जाएगा m² आई कैप, वो भी तुम्हारे पास पॉजिटिव डायरेक्शन, राइट। तो नेगेटिव डायरेक्शन और पॉजिटिव डायरेक्शन के बारे में हमने यहाँ पे लिख लिया, ठीक। हमने क्या बताया, हमने कहा कि 50 × i कैप × −(25 × 10⁻⁴), ठीक है, और ये तुम्हारे पास आई कैप, ठीक, प्लस तुम्हारे पास ये कितना है 100 तुम्हारे पास आई कैप, ठीक, और ये कितना, ये हो गया आपका 25 × 10⁻⁴, और ये तुम्हारे पास आई कैप पॉजिटिव है, ठीक है, आई कैप डॉट आई कैप 1 होता है, तो हमने कहा −50 × 25 × 10⁻⁴ प्लस 100 × 25 × 10⁻⁴, राइट, हमने कॉमन लिया होगा 25 × 10⁻⁴ कॉमन लिया होगा, 100 में से 50 का तो कितना बचा 50, ठीक है, 25 × 50 कितना होता है 125, 0 × 10⁻⁴ कितना −4, ये पर्टिकुलर वैल्यू आ गई, ठीक।
अब सिंपल से बात, एक दो तीन चार यहाँ पे गए तो ये आ गया पॉइंट ऑफ 1250 प्लस था ये, तो न्यूटन पर कूलम इनटू तुम्हारे पास मीटर स्क्वायर, सो दिस वुड बी द आंसर राइट। नाउ नेट चार्ज एनक्लोज्ड, अब बात पूछी गई है कि भाई ये भी बता दो साथ ही साथ कि नेट चार्ज एनक्लोज्ड बाय सिलेंडर क्या होगा, नेट चार्ज एनक्लोज्ड बाय सिलेंडर क्या होगा। यदि नेट चार्ज एनक्लोज्ड बाय सिलेंडर की हम लोग बात करें तो हम क्या बोलेंगे, हम कहेंगे कि phi is equals to net charge enclosed by the cylinder upon epsilon naught, so phi तुम्हारे पास जो नेट हमने निकाला वो निकाला पॉइंट ऑफ 1250 इंटू कितना होता है 8.85 इंटू 10 की पावर माइनस 12 एंड द नेट चार्ज एनक्लोज इज 1.107 इंटू 10 की पावर माइनस 12 कूलम। ओके सो द आंसर वुड बी 1.107 हमारे पास पीको, इतना आंसर हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। बात क्लियर है, इस तरीके से पर्टिकुलर क्वेश्चन क्या रहता है, सीबीएसई बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आईएससी में भी आता है बट सीबीएसई बोर्ड के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक, अगला सवाल हमसे पूछा गया है कि दो पॉइंट चार्जेस हैं, एक है हमारे पास प्लस क्यू और एक है हमारे पास कितना माइनस प्लस 8q माइनस 2q, तो ले सपोज इसको हमने प्लस 8q मान लिया, इसको हमने माइनस अपना 2q मान लिया, इसको हमने पॉइंट ए मान लिया है, इसको हमने बी पॉइंट मान लिया है, और ये लोग एक्स इक्वल्स टू जीरो पे हैं, एक्स इक्वल्स टू जीरो पे हैं और एक्स इक्वल्स टू एल पे हैं। इसका मतलब है साफ साफ इसकी दूरी मुझे पता लग रही है, इसकी दूरी जो है इन्होंने एल दे रखी है। ओके द लोकेशन ऑफ अ पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस एट विद द नेट इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू दिस पॉइंट इज जीरो। अब देखो, अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पे पर्टिकुलर क्वेश्चन में, तो हमने कहा कि सिंस तुम्हारे पास जो क्यू ए है वो ग्रेटर देन जीरो है, जो क्यू बी है लेस देन जीरो है, ठीक है, अ पॉइंट, एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वल्स टू जीरो है विल लाई ठीक है आउटसाइड द चार्ज कॉम्बिनेशन, ये जो चार्ज कॉम्बिनेशन है इससे बाहर की तरफ तुम्हारे पास लाई करेगा, इससे जो है बाहर की तरफ तुम्हारे पास लाई करेगा, मतलब या तो राइट पे लाई करेगा तो लेफ्ट पे लाई करेगा, एंड टू द चार्ज ऑफ लोअर मैग्नीट्यूड ओके तो हमने कहा इसे जोन वन मानो, इसे जोन टू मानो, इसे जोन थ्री मानो, ठीक है, तो जोन नंबर टू में तो पॉसिबल नहीं है भाई, जोन नंबर टू में तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो तो मिडिल पे है, जोन नंबर वन पे इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि जो ए पे जो चार्जेस का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, तो इसका मतलब जोन नंबर थ्री ही पॉसिबल है, इसी पे हमारा आंसर बनेगा। ठीक, इसने कहा ठीक है कोई दिक्कत नहीं, तो हमने क्या बताया, हमने कहा ले सपोज यहाँ पे हम एक ले लेते हैं तुम्हारे पास पॉइंट पी, ठीक है, हमने पॉइंट पी मान लिया, हमने कहा ठीक है, अब इसने कहा यहाँ से एक पी दूरी ले लो, ठीक है, इधर की, और यहाँ से ये दूरी कितनी बची, पी माइनस तुम्हारे पास एल बची है दूरी, ठीक है, अब निकालो जरा, तो हमने कहा कि लेट क्यू नॉट बी चार्ज एट तुम्हारे पास पी, एक हमने टेस्ट चार्ज ले लिया अपना क्यू नॉट, और ये से परसेंट हम लेते हैं तुम्हारे पास जो है टेस्ट चार्ज लेते हैं ताकि हम इलेक्ट्रिक फील्ड की दिशा निकाल पाएं, तो हमने कहा कि भाई ये तुम्हारे पास ई ए होगी और ये तुम्हारे पास क्या होगी ई बी होगी, तो हमने कहा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें अगर हम लोग पी पे, तो ये होगी तुम्हारे पास क्या ई ए माइनस तुम्हारे पास ई बी, है ना, हमने कहा ये तो जीरो है तो ई ए माइनस तुम्हारे पास ई बी लिख दिया, ठीक, तो ई ए इज इक्वल्स टू हो गया है ई बी, ठीक, तो ये हो जाएगा के इंटू तुम्हारे पास 8q अपॉन पी का होल स्क्वायर इज इक्वल्स टू के इंटू, ठीक है, और ये 2q अपॉन तुम्हारे पास पी माइनस एल का होल स्क्वायर, ओके, ये हमने यहाँ पे सॉल्व किया, ठीक, और जब ये हमने निकाला तो ये के से के कैंसिल हुआ, क्यू से क्यू कैंसिल हुआ, टू से गया 4, तो ये हो गया 4 टाइम्स ऑफ पी माइनस एल का स्क्वायर इज इक्वल्स टू पी का स्क्वायर, ये हो गया है 2p माइनस 12 का तुम्हारे पास होल स्क्वायर, ये हो गया है तुम्हारे पास पी स्क्वायर, 2p माइनस 12 माइनस पी, ठीक है, और ये हो गया है 2p माइनस 12 प्लस पी इज इक्वल्स टू जीरो, राइट। अगर हम बात करते हैं इसकी, तो इसने क्या बताया कि 2p माइनस पी दैट इज पी माइनस हमारे पास 12, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, देखिए 2p माइनस 12 तुम्हारे पास यहाँ पे ये हो गया था, ठीक है, और ये हो गया 2p प्लस 3p, 3p माइनस तुम्हारे पास 12 इज इक्वल्स टू जीरो, तो p इज इक्वल्स टू आ गया 12 और p इज इक्वल्स टू आ गया तुम्हारे पास 2l अपॉन 3,
पी इज इक्वल्स टू 12 अपॉन 3 मतलब पी तुम्हारे पास एल से कम है जो कि पॉसिबल नहीं है, अंदर तो लाई नहीं कर सकता था, इसका मतलब आंसर काउंट होगा p इज इक्वल्स टू 12, तो p इज इक्वल्स टू 12 आपको आंसर यहां पे देना है, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल यहां पे कहता है हमसे अ पॉइंट चार्ज q लाइज ऑन द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ इलेक्ट्रिक डाइपोल, ठीक है भाई बहुत बढ़िया, ये रहा इलेक्ट्रिक डाइपोल, ठीक, ये इलेक्ट्रिक डाइपोल में ये माइनस क्यू चार्ज ये प्लस क्यू चार्ज, ठीक, और इसके बिल्कुल बीचों बीच, इसके बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पे इधर की तरफ एक कोई प्लस क्यू चार्ज लाई कर रहा है, लाई ऑन द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ इलेक्ट्रिक डाइपोल ऑफ द डाइपोल मोमेंट पी, ठीक है। अब इसने क्या बताया, इसने कहा कि यह वहाँ पर डाइपोल मोमेंट पी है तो ये रहा पी वेक्टर, फिर ये कह रहा है कि इफ द डिस्टेंस ऑफ द क्यू फ्रॉम द डाइपोल इज आर, ओके, एंड द डिस्टेंस इज मच लार्जर देन द साइड ऑफ द डाइपोल, ठीक है भाई, ये तुम्हारे पास एल हो गया, ये तुम्हारे पास एल हो गया, ठीक। अब इसने कहा कि भाई बताओ फॉर्मूला वगैरह क्या होता है, कैसे होता है, तो इसने कहा कि ऐसा है कि अगर हम लोग बात करें तो हमको ये पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला हमारे पास होता है कितना, 1/4πε₀PR³, उन्होंने कहा, ठीक है, उन्होंने कहा कि ये गति कैसे आया, सिंपल सी बात है यार, ये चीज़ तो डेरिवेशन से ही आएगी, है ना, बिना डेरिवेशन के तो नहीं आएगी, आपको कौन सा डेरिवेशन इसके अंदर पढ़ना है, आपको डेरिवेशन पढ़ना है इलेक्ट्रिक फील्ड टू डाइपोल एट द इक्वेटोरियल पोजीशन, तो जब आप ये वाला पर्टिकुलर नाम डेरिवेशन पढ़ेंगे, है ना, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये 2π/r³ है या फिर π/r³ है, तो ध्यान दीजिएगा इक्वेटोरियल पोजीशन पे ये π/r³ रहता है और एक्सियल पोजीशन पे ये 2π तुम्हारे पास जो है r³ रहता है, ठीक। तो इसने कहा हमसे पूछा था कि बताओ किसके प्रोपोर्शनल है, अच्छा यहाँ पे चार्ज क्यों रखने का कोई फायदा है क्या, इसने कहा नहीं यहाँ पे चार्ज क्यों रखने का कोई फायदा नहीं, ये बस मुझे लोकेशन बता रहा था, अगर मान लो फोर्स पूछा होता तब तो बात थी, है ना, ये चार्ज क्यों होता और मुझे पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी तुम्हारे पास इधर की तरफ, जब इधर की तरफ होगी तो मैं बड़े आराम से q निकाल सकता था, ठीक है, ऐसे निकाल लेंगे, ठीक है। वैसे आंसर क्या होगा, अब इसने कहा ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पी है और ई इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू तुम्हारे पास r³ है, तो ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू r³ -3 हो गई, ठीक है, तो ये हो गया r³ -3 और ये हो गया तुम्हारे पास b, तो आंसर होगा तुम्हारे पास d, इस तरीके से हम लोग यहाँ पे निकालेंगे, ठीक। अगला सवाल हमसे कहता है कि टू इक्वली चार्ज स्क्वेयर थे, ठीक है, इक्वली चार्ज तुम्हारे पास स्क्वेयर थे, एक ये स्क्वेयर था एक ये स्क्वेयर था, ठीक है, ए और तुम्हारे पास बी थे, दे रिपेल ईच अदर विद अ फोर्स एफ, तो हमने कहा ठीक है इनके बीच में आर डिस्टेंस मान ली, हमने कहा के तुम्हारे पास क्यू ए क्यू बी तुम्हारे पास आर स्क्वायर, ठीक है, इक्वली चार्ज है, हमने क्या किया के क्यू स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर कर दिया, कंसिडरिंग की क्यू ए की वैल्यू क्यू बी की वैल्यू क्यू के बराबर, ठीक, दी स्क्वेयर्स आर केप्ट फिक्स्ड विद अ डिस्टेंस आर बिटवीन देम, अ थर्ड आइडेंटिकल बट अनचार्ज स्क्वेयर सी इज ब्रॉट इन कॉन्टैक्ट विद ए एंड देन प्लेस एट द मिड पॉइंट ऑफ द लाइन रनिंग बिटवीन ए एंड बी, ओके, तो इसने कहा कि ये तुम्हारे पास सी है और ये तुम्हारे पास कैसा है, ये तुम्हारे पास अनचार्ज्ड है, ठीक है, इसका मतलब क्यू सी की वैल्यू जीरो, ठीक, हाँ चलिए बात करते हैं, तो क्यू सी यहाँ पे हमारे पास कितना हो गया है, क्यू सी हमारे पास यहाँ पे जीरो हो गया क्योंकि वो कैसा था, वो तुम्हारे पास अनचार्ज है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे कि क्यू सी हमारे पास पूरी तरीके से जीरो है, तो इसने क्या बोला, इसने कहा कि अब हमको निकालना है कि ये पहले जाके ए से टच किया होगा, तो इसने कहा कि वेन टच्ड विद ए, जब ये ए से टच किया होगा, ठीक है, ए वाला सी से टच किया, ए और सी से, तो सिंपल सी बात है क्यू सी डैश और क्यू ए डैश की वैल्यू हम निकालेंगे और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी तुम्हारे पास कितना, ये आ जाएगी क्यू ए प्लस क्यू सी अपॉन, ठीक है, क्यू ए प्लस क्यू सी अपॉन टू आ जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि हम इसी तरीके से एवरेज क्वांटिटी करके आंसर को सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो क्यू ए की वैल्यू कितनी है, ये क्यू है, ये जीरो है, ये टू है, तो ये कितना हो गया क्यू बाई टू। अब इसने कहा कि ये तो पर्टिकुलर अब जो सी वाला है ये इनके बीच में बैठेगा, हमने कहा ठीक है भाई बीच में बैठा दो, जब हमने इसको बीच में बैठाया तो देखिए वैल्यू कितनी आ गई, ये वैल्यू हो गई है आर बाय टू, ठीक है, ये वैल्यू हो गई है आर बाय टू, ये हो गया है सी, ये हो गया है ए और ये हो गया है बी। क्या पूछा है इन्होंने, अदर आइडेंटिकल बट अनचार्ज स्क्वायर सी इज ब्रॉट इन कॉन्टैक्ट विद ए एंड देन प्लेस एट द मिड पॉइंट ऑफ द लाइन जॉइन द ए एंड बी, राइट, और अब आप ये बताइए द मैग्नीट्यूड ऑफ नेट इलेक्ट्रिक फोर्स ऑन तुम्हारे पास सी कितना होगा, ठीक है। अब जरा हमने ये पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन बना लिया, अब हम जरा निकाल लेते हैं, आप इसको समझ लेते हैं,
ठीक है, सी पे तुम्हारे पास ये लगेगा तुम्हारे पास क्या एफ सी ए, और ये लगेगा तुम्हारे पास क्या एफ सी बी, राइट। ये ए है और ये तुम्हारे पास बी है ये, और हमने कहा ठीक है भाई ये दूरी हमारे पास कितनी है, ये दूरी हमारे पास है आर बाय टू, ठीक है, और ये दूरी हमारे पास कितनी है आर बाय टू। अब अगर हम बात करें कि ये भाई कैसे आएगा, उन्होंने कहा एफ सी ए लिखो भाई आप, एफ सी ए लिखा हमने, तो हमने क्या कहा ए के पास अब कितना चार्ज हो गया है क्यू बाय टू, सी के पास कितना हो गया क्यू बाय टू, तो के इन टू क्यू बाय टू इन टू क्यू बाय टू अपॉन आर बाय टू का होल स्क्वायर। तो हमने कहा कि के क्यू स्क्वायर अपॉन फोर इन टू फोर अपॉन आर स्क्वायर, तो ये हो गया के क्यू स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर जो कि एफ है, क्यों, क्योंकि ये तो स्टार्टिंग में दे रखा था ना, ये तो एफ है वैल्यू। हमने कहा ठीक है, फिर इसने कहा कि अगर हम एफ सी बी की बात करें तो के इंटू क्यू बाय टू, ये सी का इंटू क्यू, ये बी का अपॉन आर बाय टू का होल स्क्वायर, तो ये हो गया के क्यू स्क्वायर अपॉन टू इंटू फोर अपॉन आर आर स्क्वायर, ये हो गया टू, ये हो गया टू के क्यू स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर, ये हो गया है टू एफ। ठीक, एफ सी ए भी हो गया, एफ सी बी भी हो गया। अब अगर हम बात करते हैं नेट फोर्स की, तो नेट फोर्स की अगर हम बात करें तो हमको पता लग रहा है कि एफ सी बी तुम्हारे पास जो है वो ज़्यादा है और एफ सी ए कम है, तो एफ सी बी माइनस तुम्हारे पास एफ सी ए निकाला हमने, तो ये हो गया है टू एफ माइनस तुम्हारे पास एफ, और ये हो गया ठीक। सो द नेट फोर्स ऑन द चार्ज सी विल बी एफ, तो आंसर वुड बी एफ, राइट। कमिंग ऑन टू आवर नेक्स्ट प्रॉब्लम, सो द नेक्स्ट प्रॉब्लम हियर सेज दैट कि यहाँ पे तीन चार्ज पार्टिकल हैं जिनका हमने कुछ ट्रैक पकड़ा रखा है उन्होंने, ठीक है, और जब ये ट्रैक पकड़ा रखा है तो हमको साफ साफ नजर आ रहा है कि जो एस वाई थ्री है, ठीक है, ये वाली दूरी, ठीक है, ये वाली दूरी जो तुम्हारे पास है, ये पर्टिकुलर दूरी जो तुम्हारे पास है, ये तुम्हारे पास एस वाई थ्री है, ये पर्टिकुलर दूरी तुम्हारे पास एस वाई टू है, और ये वाली दूरी तुम्हारे पास एस वाई वन, ठीक है। हमने कहा ठीक, बात करते हैं, एस वाई थ्री साफ साफ पता लग रही है कि एस वाई जो है वन से ज़्यादा है और एस वाई वन जो है वो एस वाई टू से ज़्यादा है, ठीक है। इसने कहा ठीक है, क्या लिखेंगे हम लोग, यू वाई इंटू तुम्हारे पास टी हाफ ऑफ ए वाई इंटू तुम्हारे पास थ्री इंटू टी ग्रेटर देन यू वाई इंटू तुम्हारे पास वन, ठीक है, इंटू टी हाफ ऑफ ए वाई इंटू वन इंटू टी, हाँ, यू वाई इंटू टू इंटू टी हाफ ऑफ ए वाई इंटू टू इंटू टी, राइट। अब यू वाई जीरो, यू वाई वन जीरो है ना, यू वाई टू जीरो, ये सब जीरो है, क्यों, क्योंकि इनकी वर्टिकल कॉम्पोनेंट ऑफ द वेलोसिटी तो थी ही नहीं, ओनली हॉरिजॉन्टल कॉम्पोनेंट ऑफ वेलोसिटी थी। इस बात को अगर ध्यान में रखेंगे तो हमको ये पता लगेगा कि ए वाई थ्री ग्रेटर देन ए वाई वन ग्रेटर देन ए वाई टू, ठीक है। अब अगर हम इसकी बात करते हैं कि भाई ए वाई एग्जैक्टली हम कैसे निकालेंगे, यार देखो बहुत सिंपल सा लॉजिक है। अगर हम बात करते हैं कि ये यहाँ पे तुम्हारे पास चार पार्टिकल एंट्री किए होंगे इधर की तरफ, ठीक है, अब सिंपल सी बात है ये ऊपर की तरफ पॉजिटिव प्लेट है, ठीक है, और जो वन और टू है उधर की तरफ जा रहे हैं, तो जो चार पार्टिकल वन है वो एक नेगेटिवली चार पार्टिकल है, चार नंबर टू है वो भी एक नेगेटिवली चार पार्टिकल है, चार नंबर थ्री है वो एक पॉजिटिवली चार पार्टिकल है। तो लेट सपोज मैं ऐसे ही एट रेंडमली मैंने वन के लिए यहाँ पे बनाया, ठीक है, तो जो वन के लिए मैंने बनाया तो मैंने अगर नेगेटिव है तो इस पर फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा, ठीक है, और ये लगेगा तुम्हारे पास q इंटू ई, राइट। तो मैंने कहा कि समेशन ऑफ द f इज इक्वल्स टू m इंटू तुम्हारे पास ए वाई, ओके, तो ये हो गया q इंटू ई अपॉन तुम्हारे पास m इज इक्वल्स टू ए वाई, ठीक, ये हमने यहाँ पे कंडीशन निकाल ली। ये निकालने के बाद मैंने इनके बारे में लिखा, मैंने लिखा कि q3 इंटू ई अपॉन तुम्हारे पास m3 ग्रेटर देन q1 अपॉन m1 इंटू ई हैं Q2 अपॉन M2 into E। अब E E E कैंसिल कर दिया, हमसे पूछा गया था चार्ज इस टू मास रेशियो किसका सबसे ज़्यादा है, साफ साफ सामने दिख रहा है तुमको कि थ्री वाले के लिए सबसे ज़्यादा है, तो Q अपॉन M फॉर द थ्री इज ग्रेटर देन Q अपॉन M फॉर द वन इज ग्रेटर देन Q अपॉन M फॉर द टू, ये हमारे पास हो गया। तो चार्ज इस टू मास रेशियो हमारे पास थर्ड पार्टिकल का सबसे ज़्यादा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, now if the electric flux entering and leaving a closed surface, okay, now this is the closed surface, so this is the flux lines, theek hai, hai na, this is the flux lines jo ki entry kar rahi hain, aur this is the flux lines jo ki tumhare paas exit kar rahi hain, theek hai, ye hai, aur phi1 aur phi2 ka magnitude barabar nahi de rakha hai, to humne kaha ye phi1 hai, okay, ye phi2 hai, ye jo ki entry kar rahi hain,
ये जो कि एंट्री कर रही हैं और ये जो कि एग्जिट कर रही हैं, तो एग्जिट करने वाली फ्लक्स लाइंस को पॉजिटिव लेते हैं, एंट्री करने वाली फ्लक्स लाइंस को नेगेटिव लेते हैं। तो अगर हम फाइनेट की बात करें, ठीक है, तो फाइनेट एग्जैक्टली कैसे निकलेगा? तो इसने कहा कि सर माइनस ऑफ फाई वन लिखना पड़ेगा और प्लस ऑफ फाई टू लिखना पड़ेगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए करना पड़ेगा ना, क्योंकि यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो फाई वन एंट्री कर रहा था, इसलिए हमको ऐसा लिखना पड़ा। हमने कहा ठीक है। अब इसने कहा फॉर्मूला क्या कहता है, इसने कहा कि नेट चार्ज एनक्लोज बाय द गॉसियन सरफेस अपॉन एप्सिलॉन नॉट इज इक्वल टू होता है तुम्हारे पास कितना फाइनेट। तो नेट चार्ज एनक्लोज बाय द गॉसियन सरफेस इज इक्वल टू माइनस ऑफ फाई वन, ठीक है, प्लस ऑफ फाई टू, ठीक, इंटू एप्सिलॉन नॉट, राइट। तो माइनस ऑफ फाई वन प्लस ऑफ फाई टू इंटू तुम्हारे पास एप्सिलॉन नॉट अगर होता है, तो यही हमसे इसने पूछा था चार्ज के बारे में, ठीक है। तो उस हिसाब से आंसर क्या बन रहा है, तो इन्होंने कहा उस हिसाब से आंसर बन रहा है फाइव टू माइनस फाइव वन इंटू तुम्हारे पास एप्सिलॉन नॉट, राइट, है ना। तो इंटू तुम्हारे पास एप्सिलॉन नॉट के हिसाब से इनका आंसर बन रहा है तुम्हारे पास कितना, बी, राइट। सो बी वुड बी द आंसर मार्क फॉर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि इलेक्ट्रिक डाइपोल और डाइपोल मोमेंट पी इज प्लेस्ड इन इलेक्ट्रिक फील्ड ई, राइट द एक्सप्रेशन फॉर द टॉर्क एक्सपीरियंस बाय द डाइपोल। सो द एक्सप्रेशन ऑफ द टॉर्क इज इक्वल टू पी ई, हमारे पास क्या, साइन थीटा। वी आर वेरी वेल अवेयर कि अगर हम लोग यहाँ पे इसको देखेंगे, ठीक है, सो इफ दिस इज द पी वैक्टर, ये अगर हमारा पी वैक्टर है, ठीक है, और ये हमारे पास जो है कोई ई वैक्टर है, सो दी torque vector would point out along the negative z direction, right? So if we write the vector form, we can write it as p vector cross tumhare paas e vector, theek. Now identify two pairs of the perpendicular vectors in the expression, okay. So p vector cross e vector ke perpendicular hai torque vector, dhyan dena, p vector aur e vector ka jo plane hai, jo ki xy plane hai, uske perpendicular hai torque vector. To isne kaha torque vector and tumhare paas jo hai p vector, theek hai, टॉर्क वेक्टर एंड तुम्हारे पास जो है कितना, ई वेक्टर, ठीक है। पी वेक्टर ई वेक्टर मैंने यहाँ परपेंडिकुलर बनाए हैं, पर वो जरूरी नहीं परपेंडिकुलर हो। ऐसा भी हो सकता था कि पी वेक्टर जो है ई वेक्टर से 35 डिग्री एंगल बना रहा हो, है ना, बनाऊंगा तो मैं एक्स वाई प्लेन पे, तो एक्स वाई प्लेन के परपेंडिकुलर टॉर्क वेक्टर आएगा, तो टॉर्क वेक्टर पी वेक्टर के परपेंडिकुलर होगा और टॉर्क वेक्टर ई वेक्टर के परपेंडिकुलर होगा। तो ये हो गया तुम्हारे पास सेकंड फेज का आंसर, पार्ट का आंसर, ठीक। शो डायग्रामेटिकली, ठीक है, डायग्राम बनाना है, दी ओरिएंटेशन ऑफ द डाइपोल इन द फील्ड इन विच दी टॉर्क इज मैक्सिमम, हाफ द मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है, एंड दी जीरो, राइट। सो जरा देखिए इसको, ठीक है, मैं एक ही डायग्राम में इनको तीनों को समअप करने की कोशिश करूंगा, ठीक है, जरा देखिएगा कैसे मैं बना रहा हूँ। तो इसने कहा कि आपको क्या करने का है, आपको जो है यहाँ पे ये पर्टिकुलर पार्ट ऐसे हमने बना लिया, ठीक है, ये हम बनाए दे रहे हैं अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड, राइट, ये हमने इलेक्ट्रिक फील्ड बना ली। हमने कहा ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारी हो गई है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स इधर की तरफ है, और ये हो गई हैं हमारे पास यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स। तो ये ई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स यहाँ पर बना दी हैं। अब उसने कहा कि मैक्सिमम के लिए दिखाना है, तो पहला कंडीशन है कि तुम्हारे पास मैक्सिमम टॉर्क हो, तो टॉर्क जो है वो पी ई तुम्हारे पास साइन थीटा होता है, अगर थीटा तुम्हारे पास 90 होता है तो टॉर्क तुम्हारे पास टॉर्क मैक्सिमम होता है, ओके, ये बात हमको पता है, ठीक। तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि ठीक है, हम ये डायग्राम बनाए दे रहे हैं, तो हमने डायग्राम यहाँ बना दिया। ये रहा पहले पार्ट के लिए डायग्राम, ठीक, ये रहा माइनस क्यू चार्ज, ये रहा प्लस क्यू चार्ज, ये रहा तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, और ये एंगल कितना हो गया, ये एंगल हो गया 90, ठीक, ये पहले पार्ट के लिए हो गया। नेक्स्ट इसने हमसे पूछा है हाफ द मैक्सिमम वैल्यू, तो इसने कहा टॉर्क इज इक्वल टू हाफ ऑफ तुम्हारे पास टॉर्क मैक्सिमम। इसने कहा कि पी ई साइन 30 इज इक्वल टू 1/2 तुम्हारे पास पीई, पीई पीई कैंसिल, ठीक है, साइन थीटा इज इक्वल टू कितना, साइन तुम्हारे पास 30 एंड थीटा इज इक्वल टू 30, ये हो गया सेकंड पार्ट का आंसर। अब मेरे को इसके लिए डायग्राम बनाना पड़ जाएगा, तो मैं क्या करूँगा, मैं ऐसे बना दूंगा उठाकर इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से डायग्राम बना लेंगे आराम से, कैलिक कर लेंगे, ठीक। हमने कहा कि ये हो जाएगा तुम्हारे पास जो है पी वेक्टर ऐसे, ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज, हाँ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ, ठीक है, और ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल हो जाएगा 30 डिग्री, ठीक, इस तरीके से बना लेते हैं। नेक्स्ट इसने हमसे बोला है थर्ड पार्ट में, थर्ड पार्ट में हमसे क्या बोला, इसने कहा कि हमको चाहिए है जीरो। तो अपन लोगों को पता है टॉर्क इज इक्वल टू पी ई तुम्हारे पास साइन थीटा के फॉर्मूले में, थीटा अगर जीरो रखते हैं तो वो स्टेबल आता है, ठीक है, और थीटा अगर तुम्हारे पास 180 रखते हैं तो वो अनस्टेबल आता है, ठीक है, वो तुम्हारे पास अनस्टेबल आ जाता है, ठीक है। इसने कहा कि थीटा स्टेबल रखोगे, थीटा स्टेबल रखोगे तो कैसा आएगा, थीटा अगर हम स्टेबल रखेंगे सब तो ऐसा हमारे पास बनेगा, ठीक है।
इस तरीके से बनेगा माइनस क्यू और ये प्लस क्यू, और इधर की तरफ ये पी वेक्टर, और इधर की तरफ ही तुम्हारे पास क्या, इधर की तरफ ही तुम्हारे पास पी वेक्टर बनेगा। हमने कहा ठीक है, ये कौन सी पोजीशन हुई, ये हुई तुम्हारे पास स्टेबल पोजीशन। अनस्टेबल पोजीशन के लिए क्या करोगे, सिंपल है, अनस्टेबल पोजीशन के लिए मैं यहाँ पर बना देता हूँ, उसको बना के दिखा देता हूँ। ठीक है, अनस्टेबल पोजीशन के लिए मैं क्या करूँगा, अनस्टेबल पोजीशन के लिए मैं यहाँ पे ऐसे बना दूंगा इधर की तरफ। तो इसने कहा कि अनस्टेबल पोजीशन के लिए ऐसे बना लेना, ये ऐसे, ठीक है, यहाँ पे रख लेना प्लस क्यू, यहाँ पे रख लेना माइनस क्यू, ये हो जाएगा पी वेक्टर और ये हो जाएगा तुम्हारे पास ई वेक्टर, ओके, और ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना अनस्टेबल, तो टॉर्क ट्रांसफर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास अनस्टेबल पोजीशन के लिए टॉर्क तुम्हारे पास पूरी तरीके से, बात क्लियर हुई, ठीक है, इस तरीके से आपको ये आंसर पता देना। अच्छा, अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल कहता है कि टू स्मॉल सर्कल बॉल्स ईच कैरिंग अ चार्ज ऑफ दिस। ठीक है, तो यहाँ पे ये पर्टिकुलर हमारे पास डायग्राम दे रखा था, ठीक, और इस पर्टिकुलर डायग्राम को हमने यहाँ पे बना लिया और हमने यहाँ पे लिख लिया ये हमारे पास चार्ज, एक हमारे पास ये चार्ज, ठीक, और ये हमारे पास 60। अगर ये 60 है तो ये वाला एंगल कितना हो गया है 30, ठीक है, और ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा 30, ये हो जाएगा टेंशन टी, ये हो जाएगा टेंशन टी कॉस 30 और ये हो जाएगा तुम्हारे पास टेंशन टी तुम्हारे पास कितना साइन 30, राइट। अच्छा, अब ये तुम्हारे पास क्यू रखा हुआ है चार्ज, ये तुम्हारे पास क्यू रखा हुआ है, तो ये भी हो जाएगा तुम्हारे पास क्यू ई, ये हो जाएगा फोर्स, ठीक है ना, और ये नीचे क्या लगेगा, नीचे लगेगा तुम्हारे पास कितना एम टी, कितना आ गया, ठीक है। क्या बोला इसने, इसने कहा कि अगर हम देखें यहाँ पे तो टी साइन थीटा जो है वो हो जाएगा तुम्हारे पास एफ के बराबर, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे चार्ज भी दे रखे हैं, मुझे यहाँ पे लेंथ भी दे रखी है, ये अगर 1 मीटर है, ठीक है, ये एंगल अगर 30 है तो ये तुम्हारे पास ओ एम तुम्हारे पास हो गया 1 sin 30, लेकिन तुम्हारे पास ए एम कितना हो गया, इसने कहा ए एम कितना हो जाएगा, इसने कहा ए एम हो जाएगा 1 तुम्हारे पास cos 30, ठीक है, सॉरी 1 तुम्हारे पास sin 30, ठीक है, ये हो जाएगा 1 sin 30 और ओ एम हो जाएगा 1 तुम्हारे पास cos 30। हमने कहा ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब इसने क्या बताया, इसने कहा कि ठीक है ये 2 sin 30 तुम्हारे पास हो गया, ठीक है, तो इसने कहा कि ए तुम्हारे पास, इसको बी पॉइंट मान लेते हैं, ए बी हो जाएगा ए एम प्लस तुम्हारे पास एम बी, तो ये होगा 1 sin 30, ठीक है, प्लस तुम्हारे पास 1 sin 30, ठीक है, ये हो जाएगा कितना 2 sin 30, ठीक है, और 2 sin 30 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 into sin 30 की वैल्यू 1/2, ये हो जाएगा 1, राइट। सो ए बी की वैल्यू पक्की बात है 1 आ गई, ठीक। तो हमने कहा कि टी इंटू तुम्हारे पास साइन 30 इज इक्वल्स टू के इंटू तुम्हारे पास क्यू स्क्वायर अपॉन तुम्हारे पास ए बी का स्क्वायर, ठीक है, इसको सॉल्व किया हमने, हमने कहा ठीक है टी इंटू साइन 30 के लिए 1/2 9 इंटू 10 की पावर 9, ठीक, और कितना है तुम्हारे पास लेंथ चार है 10 माइक्रोकूलम, राइट, सो 10 into 10 की पावर -6 का होल स्क्वायर अपॉन 1 का स्क्वायर, ठीक है, टी अपॉन 2 इज इक्वल्स टू 9 into 10 की पावर कितना -6 to 12, कितनी वैल्यू तुम्हारे पास यहाँ पे आती है, ठीक, सॉरी -10 आएगी, ठीक है, सो ये हो जाएगा टी इज इक्वल्स टू 9 to 18 into 10 की पावर -1, सो टी इज इक्वल्स टू 1.8 मीटर, ये हमारे पास बनेगा, ठीक है, सो दिस वुड बी द आंसर रिक्वायर्ड फॉर द मार्क। नेक्स्ट नेक्स्ट बोलता है अ प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन आर प्लेस्ड इन अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, और फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड में तुम्हारे पास रख दिए गए ये दोनों लोग, ठीक है। अब इसने कहा कि बता भाई कि क्या होगा कि तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिए गए, बात हमने कहा ठीक है इलेक्ट्रिक फील्ड रख दिए गए, लेट्स सपोज कि ये तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस तुम्हारे पास हमने यहाँ पे बनाई, ठीक है, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस तुम्हारे पास इधर की तरफ पॉइंट आउट कर रही थी, ठीक, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट, हमने कहा ठीक है लाओ भाई। तो हमने क्या किया, पहले तो हमने एक प्लस ई रखा, प्लस ई को प्रोटॉन बोलते हैं, और माइनस ई हमने रखा, तो ये हमारे पास जो है इलेक्ट्रॉन की तरफ ट्रीट होगा, ठीक है। अब समझना जरा, द इलेक्ट्रिक फोर्स ऑन देम विल बी इक्वल, इस पे जो फोर्स लगेगा वो इधर की तरफ लगेगा जो कि होगा तुम्हारे पास ई इंटू ई, इस पे जो फोर्स लगेगा वो इधर की तरफ लगेगा जो कि होगा तुम्हारे पास ई इंटू ई, हाँ मैग्नीट्यूड तो सेम है, ठीक है, इसका मतलब कि तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक फोर्स ऑन देम जो है वो पूरी तरीके से करेक्ट, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मुद्दा ये है कि जो पहला ऑप्शन है और दूसरा ऑप्शन है इसमें क्या अंतर है, दूसरे ऑप्शन में बोल रहा है कि मैग्नीट्यूड सेम है, दूसरे ऑप्शन में बोल रहा है कि मैग्नीट्यूड तुम्हारे पास सेम है, इसको हमने F1 मान लिया, इसको हमने F2 मान लिया, इसने कहा मैग्नीट्यूड तो सेम है,
पर क्या डायरेक्शन भी सेम है? इसने कहा नहीं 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 डायरेक्शन तो तुम्हारे पास अपोजिट है। तो जो ऑप्शन नंबर बी है उसमें पर्टिकुलरली मैग्नीट्यूड के बारे में बात हो रही है, जो ऑप्शन नंबर ए है उसमें डायरेक्शन भी इंक्लूड हो रहा है जो कि बराबर नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए गलत होगा, ध्यान रखना ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए गलत होगा। दी एक्सेलरेशन विल बी इक्वल, अब हमने कहा कि एक्सेलरेशन की बात कर रहा है, तो ये हो गया तुम्हारे पास प्रोटॉन, तो ये हो गया तुम्हारे पास मास ऑफ द प्रोटॉन इनटू एक्सेलरेशन ऑफ द प्रोटॉन, तो e इनटू e अपॉन तुम्हारे पास mp इज इक्वल्स टू तुम्हारे पास ap। उन्होंने कहा ठीक है ये ap हो जाएगा। सिमिलरली अगर ae की बात करें तो ae की बात करेंगे तो ये तुम्हारे पास जो है ae हो जाएगा ठीक है। अब इसने कहा कि क्या ae और ap की वैल्यू बराबर होगी? इसने कहा नहीं, क्यों? क्योंकि me और mp बराबर नहीं होते हैं, क्योंकि mp और me बराबर नहीं होते हैं तो इसी वजह से तुम्हारे पास ae और ap के बराबर नहीं हो सकता, तो ये गलत हो गया। The magnitude of their acceleration equal, अरे बता तो दिया बराबर नहीं है तो वे डायरेक्शन की बात क्या करेंगे, ये भी गलत हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर यहाँ पे रहेगा। बात समझ आती ठीक, अगला देखते हैं। तो इन्होंने क्या बताया, the three identical dipoles are arranged as shown below, what will be the net electric field at P, ठीक है अब समझिएगा जरा। अब इन्होंने यहाँ पे कुछ कन्फिग्रेशन दे रखा है, पहला कन्फिग्रेशन दे रखा है ये तुम्हारे पास ठीक, दूसरा दे रखा है कुछ ये तुम्हारे पास, तीसरा दे रखा है कुछ ये तुम्हारे पास ठीक है, और ये इनके बीच की दूरी यहाँ पे गिवन है, ये इनके बीच की दूरी गिवन है, और ये जो है इनके बीच की यहाँ पे दूरी इधर की तरफ गिवन है, ये पॉइंट टी बिल्कुल बीच में आ गया है ठीक है, और ये इन्होंने टी वेक्टर इधर की तरफ दे रखा है, मतलब ये माइनस क्यू चार्ज ये प्लस क्यू चार्ज, ये माइनस क्यू चार्ज ये प्लस क्यू चार्ज है, ये टी वेक्टर इन्होंने इधर दे रखा है, सिमिलरली ये माइनस क्यू चार्ज ये प्लस क्यू चार्ज और ये पी वेक्टर इन्होंने इधर दे रखा है ठीक। बात अगर हम लोग करें यहाँ पे कि भाई ये कैसे एग्जैक्टली यहाँ पे आएगा, तो इन्होंने कहा कि ये जो तुम्हारे पास पी पॉइंट है इसे हम जो है डाइपोल डी वन बोल दे रहे हैं, इसे डी टू बोल दे रहे हैं और इसे डी थ्री बोल दे रहे हैं ठीक। उसने कहा ठीक है डी वन के लिए पी पॉइंट जो है वो इक्वेटोरियल पोजिशन में आएगा ठीक है, डी टू के लिए आ जाएगा तुम्हारे पास एक्सियल पोजिशन पे, और ये आ जाएगा तुम्हारे पास किस पे, ये आ जाएगा तुम्हारे पास इक्वेटोरियल पोजीशन पे। बस समझ आती है ठीक है। अब इसने कहा कि अगर इलेक्ट्रिक डाइपोल मूवमेंट डायरेक्शन ऐसी है तो हमने यहाँ पे E1 इधर की तरफ ले लिया, अगर इलेक्ट्रिक डाइपोल मूवमेंट डायरेक्शन इधर की तरफ है तो एक्सियल में सेम डायरेक्शन होता है, हमने E2 इधर ले लिया और सेम तरीके से हमने जो है E3 इधर ले लिया ठीक है। मैं अगर E1 वेक्टर लिखूँ तो मैं क्या लिखूँगा, के पी तुम्हारे पास आर कैप ठीक है, या माइनस आई कैप लिख देते हैं, माइनस आई कैप अपॉन आर क्यूब इधर की तरफ। सेम तरीके से E3 वेक्टर लिखा मैंने, के पी तुम्हारे पास आई कैप ठीक है अपॉन आर क्यूब, ये हो गया माइनस ठीक है, और ये हो गया E2 वेक्टर क्या होगा, 2KP आई कैप अपॉन आर क्यूब, और ये हो गया प्लस। आई बस समझने ठीक है, तो E1 E2 और E3 लिख दिया, तो हमने यहाँ पे E वेक्टर यहाँ पे डायरेक्ट किया, माइनस ऑफ के पी आई कैप अपॉन आर क्यूब प्लस ऑफ 2KP आई कैप अपॉन आर क्यूब ठीक है, और माइनस ऑफ के पी आई कैप अपॉन आर क्यूब माइनस 2KP और प्लस 2KP हो गया है जीरो, तो आंसर वुड बी जीरो ठीक है, तो दिस वुड बी द फाइनल आंसर। इस तरीके से आप डायरेक्टली वेक्टर फॉर्म में पुट करके निकाल सकते थे और कोई इसमें जनरेट है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 15 यहाँ पे ये कहता है कि चार्ज्ड कॉर्क बॉल थी ओके, एक चार्ज्ड कॉर्क बॉल थी और ये चार्ज कॉर्क बॉल कुछ इस तरीके से यहाँ पे थी इधर की तरफ ठीक है, और हमने यहाँ पे एक माना ठीक है, और हम इस पार्ट को हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है हमको ठीक, और हमको यहाँ पे ये बता रखा है कि ये जो तुम्हारे पास चार्ज कॉर्क बॉल है वो यहाँ पे है ठीक है, ये क्यू, ये तुम्हारे पास क्यू चार्ज यहाँ पे है यहाँ पे। अब इसने कहा कि ये है इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे इधर की तरफ डायरेक्टेड ठीक है, सो इलेक्ट्रिक फील्ड ई वेक्टर इज इक्वल्स टू ए तुम्हारे पास आई कैप, बी तुम्हारे पास जे कैप, सो ई एक्स की वैल्यू कितनी है ए, और ई बी की वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास, ई वाई की वैल्यू कितनी है ये है बी ठीक है। अब बात अगर हम लोग ई एक्स और ई वाई की करेंगे तो एग्जैक्टली हमें क्या मिलने वाला है, इसने कहा कि हमें मिलने वाला है ई एक्स में क्या, ई एक्स में हमको मिलने वाला है ए, और अगर हम लोग बात करते हैं ई वाई पे क्या मिलने वाला है, ई वाई पे हमको मिलने वाला है बी, मतलब वाई डायरेक्शन पे बी लगी हुई है और जेड डायरेक्शन पे एक्स डायरेक्शन पे ए लगी हुई है, तो इस पे एक फोर्स लगेगा जो कि होगा क्यू इनटू तुम्हारे पास ई ए,
और एक फोर्स ऐसे लगेगा जो कि होगा क्यू इंटू ई बी, राइट। ये हो गया है टी, ये है एंगल थीटा, ठीक है, तो ये भी होगा एंगल थीटा, तो इधर की तरफ मिल जाएगा टी तुम्हारे पास कॉस थीटा, और इधर की तरफ मिल जाएगा तुम्हारे पास टी साइन थीटा, और ये हो जाएगा तुम्हारे पास एम जी, है कि नहीं, ये आ जाएगा तुम्हारे पास। और उसने क्या बताया, उसने कहा कि टी कॉस थीटा प्लस तुम्हारे पास क्यू इंटू तुम्हारे पास ई वाई, यहाँ लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे ई ए लिख देता हूँ, ठीक है, क्यू इंटू ई वाई इज इक्वल्स टू एम जी। सो टी कॉस थीटा जो होगा वो होगा एम जी माइनस तुम्हारे पास क्यू इंटू ई वाई, ठीक है, सो एम जी माइनस क्यू इंटू ई वाई, ई वाई की वैल्यू है कितनी बी, तो ये है क्यू इंटू बी, ये हो गया तुम्हारे पास टी कॉस थीटा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे टी साइन थीटा इज इक्वल्स टू हमने लिखा तुम्हारे पास क्यू इंटू तुम्हारे पास ई, ये एक्स, राइट, ई तुम्हारे पास एक्स लिखा, तो टी साइन थीटा इज इक्वल्स टू ई एक्स की वैल्यू है कितनी, ई एक्स की वैल्यू है ए, तो हमने लिखा क्यू इंटू ए, ठीक है। तो हमने कहा ये इक्वेशन नंबर वन है, ये इक्वेशन नंबर टू है, और हम लोग डिवाइड करें अगर तो हम लोग लिख पाएंगे कि टी साइन थीटा अपॉन हमारे पास टी कॉस थीटा इज इक्वल्स टू क्यू ए अपॉन एम जी माइनस क्यू बी, ठीक है, तो ये हो गया टी से टी कैंसिल हो गया, तो ये हो गया टेन थीटा, ठीक है, और एम जी माइनस टेन थीटा और क्यू बी, है ना, और ये क्यू ए, राइट, सो टेन थीटा हमारे पास एम जी इज इक्वल्स टू बी टेन थीटा, ठीक, प्लस हमारे पास ए टाइम्स ऑफ कितना q, तो q की वैल्यू कितनी, एम जी टेन थीटा अपॉन ए प्लस बी हमारे पास टेन थीटा, ठीक है, सॉरी टेन थीटा, ठीक है, तो ये टेन थीटा तुम्हारे पास, ये करके तुम्हारे पास यहाँ पे इतना आंसर आ गया, ठीक। फिर आगे क्या बोला, अब आगे इसने ये बोला कि आपको निकालने का क्या था, आपको निकालने का था टेंशन, ठीक है, टेंशन इंडस्ट्री आपको निकालने का है, ठीक है, टेंशन इंडस्ट्री निकालना, निकाल दे रहा टेंशन इंडस्ट्री। अब इन्होंने क्या बोला, टेंशन कैसे निकालेंगे, आप कोई भी फॉर्म उठा लो, इसने कहा एक काम करते हैं इक्वेशन में वन उठा लेते हैं, तो फ्रॉम तुम्हारे पास वन, इसने कहा कि टी ऑफ दी साइन थीटा इज इक्वल्स टू एम जी टेन थीटा इन टू ए अपॉन तुम्हारे पास कितना, ए प्लस बी तुम्हारे पास टेन थीटा, ठीक है, टी तुम्हारे पास साइन थीटा, ये हो गया है एम जी तुम्हारे पास साइन थीटा इन टू ए अपॉन तुम्हारे पास कॉस थीटा, ए प्लस बी हमारे पास टेन थीटा, साइन थीटा कैंसिल, ठीक है, ये दोनों कैंसिल हो गए, तो टी इक्वल्स टू हो गया एम जी हमारे पास कितना, ये हो गया है सेक थीटा इंटू ए अपॉन हमारे पास ए प्लस बी हमारे पास टेन थीटा। इस तरीके से आपको एक्सप्रेशन इसमें देना है, ठीक है, तभी आपको पूरे मार्क्स मिल सकते। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल हमसे यहाँ पे ये कह रहा है कि यहाँ पे दो चाल हैं, एक है प्रोटॉन और एक है तुम्हारे पास इलेक्ट्रॉन, और इसमें इलेक्ट्रॉन इस प्रोटॉन का हमसे समय पूछा, ठीक है, तो सिंपल सी बात है यार, अगर हम यहाँ पे देखें, एक ये सिस्टम दे रखा है ना, और हमको एक ये सिस्टम दे रखा है, ठीक है, जहाँ पे ये तुम्हारे पास इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे ये तुम्हारे पास जो है प्रोटॉन, राइट। अच्छा, चाहे ये माइनस ई लिखें और चाहे ना लिखें, आप समझ जाइएगा, अगर ई लिखा है तो इलेक्ट्रॉन है और प्लस ई करके बता रहा है तो प्रोटॉन के बारे में बताएगा, ठीक है। ये यहाँ पे नीचे की तरफ, यहाँ पे नीचे डायरेक्शन दे रखा है, इसने कहा कि ये नेगेटिव प्लेट है, ठीक है, है ना, और ये तुम्हारे पास पॉजिटिव प्लेट है, सिमिलरली ये पॉजिटिव प्लेट है, ठीक, और ये नेगेटिव प्लेट है। अब अगर मैं बात करूं इसके बारे में, तो मैं कहूंगा कि ये तुम्हारे पास फोर्स नीचे तक लगेगा इस पे, और इस पे तुम्हारा फोर्स कहाँ पे लगेगा, नीचे तक लगेगा। ये क्या कर रहा है, ये रिपेल कर रहा है, ठीक है, और ये क्या कर रहा है, ये भी ऊपर से रिपेल कर रहा है, ऊपर से रिपेल कर रहा है, नीचे से अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। तो एफ वाई इज इक्वल्स टू समेशन एफ वाई इज इक्वल्स टू एम इंटू ए वाई हुआ, ये हो गया ई इंटू ई अपॉन तुम्हारे पास एम ई, ये हो गया है ए वाई ई, ठीक है। सिमिलरली ई इंटू ई अपॉन तुम्हारे पास जो है एम पी अपॉन ए वाई पी, आप चाहो तो यहाँ पी भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, पर पी जो है यहाँ पे इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए रिजर्व है, इसलिए हम लोग उसका इस्तेमाल नहीं करते, बात समझ रहे हैं, ठीक है, इसलिए हम लोग उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसे कहा कि ठीक है, बात तो कोई दिक्कत नहीं है, अब ए वाई ई वैल्यू होगी और ए वाई पी वैल्यू होगी, राइट। अब इसने क्या बोला, इसने कहा कि अगर ए वाई ई और ए वाई पी पता है तो हमको तो टाइम भी चाहिए था। इसने कहा कि एस वाई इज इक्वल्स टू यू वाई ई इंटू टी ऑफ वन बाय टू ऑफ तुम्हारे पास ए वाई इंटू तुम्हारे पास टी ई स्क्वायर, ठीक है, एस वाई ई, और एस वाई
अगर अगर हम पी की बात करें है ना, प्रोटॉन के लिए बात करें तो एस यू वाई इंटू पी प्लस हाफ ऑफ ए वाई इंटू पी इंटू तुम्हारे पास कितना इंटू तुम्हारे पास टी पी स्क्वायर। ठीक, हमने कहा कि ठीक है कोई दिक्कत नहीं। अब अगर इनिशियल वेलोसिटी की बात की जाए, ठीक, ये भी जीरो है और तुम्हारे पास ये भी जीरो है ना, दे आर स्टार्टिंग फ्रॉम द रेस्ट एंड दे आर गोइंग टू कवर डिस्टेंस ऑफ डी। हमने कहा कि डी इज इक्वल्स टू वन बाय टू ए वाई ई इंटू टी ई स्क्वायर एंड डी इज इक्वल्स टू वन बाय टू, ठीक है, ए वाई पी इंटू हमारे पास टी पी स्क्वायर। तो ये हमने इक्वेशन नंबर वन दी और इक्वेशन नंबर टू दी, हमको निकालना था टी ई अपॉन टी पी, तो डिवाइडिंग वन बाय टू, ठीक है, हमने वन को तुम्हारे पास टू से डिवाइड किया, तो हमने कहा कि डी वन बाय टू तुम्हारे पास ए वाई ई इंटू टी ई स्क्वायर और डी ये तुम्हारे पास वन बाय टू और ए वाई पी इंटू तुम्हारे पास टी पी स्क्वायर। ठीक, डी से डी कैंसिल हुआ, वन बाय टू से वन बाय टू कैंसिल हुआ, टी अपॉन टी पी पूछा था तो ये हो गया ए वाई पी अपॉन ए वाई ई का तुम्हारे पास अंडर रूट टी ई अपॉन टी पी। ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, ये हो जाएगा तुम्हारे पास ई ई अपॉन तुम्हारे पास एम पी और ई ई अपॉन तुम्हारे पास एम ई का अंडर रूट। ठीक है, ये हो जाएगा टी ई अपॉन तुम्हारे पास टी पी। ठीक, अगली वैल्यू निकाली टी ई अपॉन तुम्हारे पास टी पी, ये हो जाएगा एम ई अपॉन तुम्हारे पास एम पी का अंडर रूट। राइट, सो एम ई अपॉन एम पी का अंडर रूट का जो रेशियो होगा यही इसका आंसर यहाँ पे निकलेगा। ठीक, अगला सवाल। सो अगला सवाल कह रहा है इक्वल चार्जेस क्यू आर प्लेस एट द कॉर्नर्स ए बी सी डी। ओके, ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है यार, देखो ये जो कराया है मैंने, ये तुम्हारे पास Q, ठीक है, ये तुम्हारे पास जो है Q चार्ज और Q चार्ज एंड दे वांट द फोर्स एट B। ठीक है, ये A हो गया, ये B हो गया, ये C हो गया, ये D हो गया, ये लगेगा तुम्हारे पास कितना एफ बी ए। ठीक है, ये लगेगा तुम्हारे पास कितना एफ बी सी और ये लगेगा तुम्हारे पास कितना एफ बी डी। राइट, ये दूरी A है, ये दूरी A है, ये A है, ये A है, तो एज अ रिजल्ट जो तुम्हारे पास ये दूरी होगी, ठीक है, ये होगी दूरी रूट टू ए। ठीक है, अब मैं अगर बात करता हूँ कि मुझे बी पे निकालने का है, तो उसने कहा कि बी पे निकालना है ना, तो एक काम करो पहले लिखो एफ बी ए जो कि होगा के क्यू स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर, फिर लिखो एफ बी सी जो कि होगा के क्यू स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर, इसको भी एफ माना, इसको भी एफ माना। ठीक है, एफ मान लिया, जब हमने एफ मान लिया तो हमने रिजल्टेंट R1 निकाला जो कि एफ बी ए और तुम्हारे पास एफ बी सी का रिजल्टेंट होगा, तो R1 की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई तुम्हारे पास एफ बी ए का स्क्वायर एफ बी सी का स्क्वायर टू एफ बी ए एफ बी सी और कॉस कितना 90, कॉस 90 वैल्यू जीरो हो गई। ठीक है, इसने कहा कि ये हो गया एफ स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर और ये हो गया टू एफ स्क्वायर और ये हो गया है रूट टू एफ। ये वैल्यू हो गई है आर वन की। ठीक है, सो आर वन की ये वैल्यू निकाल ली। अब इसने क्या कहा, इसने कहा बी पे अब क्या स्थिति होगी, इसने कहा बी पे एक तो लग रहा होगा अभी भी एफ बी डी और अब ये दोनों हट गए होंगे, अब आर वन लग रहा होगा, तो आर टू जो है वो रिजल्टेंट है तुम्हारे पास आर वन और तुम्हारे पास किस पे एफ बी डी पे। तो हमने कहा कि ये दोनों तो सेम डायरेक्शन पे है, सेम डायरेक्शन में है तो कैसे लिखेंगे, आर वन स्क्वायर एफ बी डी स्क्वायर टू टाइम्स ऑफ आर वन एफ बी डी। ठीक है, कॉस तुम्हारे पास कितना जीरो। राइट, ये हो गया, तो इसने कहा कॉस जीरो की वन होती है, तो आर वन प्लस तुम्हारे पास एफ बी डी का होल स्क्वायर का अंडर रूट, तो ये हो गया कितना, ये हो गया आर वन प्लस तुम्हारे पास एफ बी डी। ठीक, अब आर वन की वैल्यू कितनी है, ये है रूट टू एफ। ठीक है, एफ बी डी की वैल्यू कितनी है, इसने कहा एफ बी डी तो निकाला ही नहीं है, पहले एफ बी डी निकालना पड़ेगा, तो एफ बी डी निकाला तो आएगा के इंटू। ठीक है, अब देखो जरा क्यू और क्यू और कितना रूट टू ए, हमने कहा कि क्यू स्क्वायर अपॉन रूट टू ए का होल स्क्वायर, हमने लिखा कि के क्यू स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर इंटू वन बाय टू। ठीक है, ये हो गया एफ, ये हो गया तुम्हारे पास जो है एफ बाय टू, हमने आपको करा ये हो गया एफ बाय टू, कितना हो गया टू रूट टू प्लस वन अपॉन टू। ठीक है, इंटू एफ, ये कितना हो गया टू रूट टू प्लस वन अपॉन टू, ये हो गया है के क्यू स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर। So this is the answer. So, कौन सा ऑप्शन मिल रहा है, 2 root 2 plus 1 upon 2, that is ये आ रहा है। ठीक है, k की वैल्यू 1 upon 4 pi epsilon not आप पुट कर दे। आई बस हमने अगला सवाल करते हैं। अब ये तो बहुत ही सिंपल है यार, इस कैपिटल Q में कितनी लाइन आ रही हैं, 1 2 3 और 4, महज 4 लाइंस आ रही हैं।
स्मॉल क्यू से कितनी लाइन जा रही हैं, ठीक है, ये कमिंग ये आ रही हैं इसको, ठीक है, इससे कितनी आ रही हैं, छः इधर जा रही हैं, छः इधर, तीन इधर, तीन इधर, छः, छः और पाँच, ग्यारह, ग्यारह जो है वो एग्जिट कर रही हैं, ठीक है, जिसका मतलब है ये क्यू ग्रेटर देन जीरो होगा, ये क्यू लेस देन जीरो होगा, है ना, ठीक है। तो इसने कहा कि स्मॉल क्यू पहली बार तो पॉजिटिव होगा, तो स्मॉल क्यू के नेगेटिव होने का चांस खत्म हो गया, ठीक है, स्मॉल क्यू पॉजिटिव होगा और क्यू नेगेटिव होगा। अब इसने कहा कि कैपिटल क्यू से चार एग्जिट मार रही हैं, तो कैपिटल क्यू का जो मैग्नीट्यूड होगा वो स्मॉल क्यू के मैग्नीट्यूड से क्या होगा, कम होगा, कैपिटल क्यू का मैग्नीट्यूड स्मॉल क्यू से कम है, मतलब ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा, ठीक। अगला सवाल, इलेक्ट्रिक डाइपोल इज कैप्ट इन अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक डाइपोल को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड पर रखा गया है और एट सम एंगल विद इट, ठीक है, हमने कहा कि ठीक है ये तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक डाइपोल है और ये इलेक्ट्रिक डाइपोल का ये प्लस चार्ज, ये माइनस चार्ज, ये पी तुम्हारे पास, और ये इससे कोई एंगल थीटा बना रहा है, किससे, इलेक्ट्रिक फील्ड से कोई एंगल थीटा बना रहा है, इट एक्सपीरियंसेस अ फोर्स बट नॉट अ टॉर्क। एक बार ध्यान रखना कि जो फोर्स होता है तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक डाइपोल पे वो आगे एक लगेगा, एक लगेगा पीछे, तो इसने कहा नेट फोर्स तो सर हमेशा जीरो होता है और नेट टॉर्क तुम्हारे पास जीरो हो भी सकता है और तुम्हारे पास नेट टॉर्क जीरो नहीं भी हो सकता है। जीरो का होता है स्टेबल अनस्टेबल, नेट टॉर्क नॉन जीरो का होता है हर पोजीशन पे जीरो और स्टेबल और अनस्टेबल वाले पोजीशन को छोड़ करके। इसका मतलब है कि जो पहला है इसने कहा कि टॉर्क भी एक्सपीरियंस करेगा, इसने कहा नहीं टॉर्क एक्सपीरियंस नहीं करेगा, ठीक है। तो इसने कहा कि ए का आंसर हो जाएगा क्या, ए का आंसर हो जाएगा फॉल्स, ठीक। एन इलेक्ट्रिक डाइपोल में एक्सपीरियंस अ नेट फोर्स व्हेन इट इज प्लेस्ड इन अ नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, ये तो बात सर नहीं थी हमने, बिल्कुल ट्रू है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एन इलेक्ट्रिक डाइपोल इज कैप्ट इन अ नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, इट कैन एक्सपीरियंस अ फोर्स एंड अ टॉर्क, फोर्स तो वो एक्सपीरियंस करेगा करेगा, टॉर्क एक्सपीरियंस करेगा क्या, हाँ इसने कहा अगर स्टेबल अनस्टेबल जैसी पोजीशन को छोड़ दें तो वो टॉर्क भी एक्सपीरियंस करेगा, तो इसने कहा कि ठीक है वो टॉर्क भी एक्सपीरियंस करेगा, तो इसका आंसर होगा फॉल्स, ट्रू, ट्रू, ठीक है। अगला 2.4, ये तो बहुत ही सारा सिंपल सा सवाल है, ठीक। इसने क्या बताया, इसने कहा कि ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है, ठीक, अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अगर हम लोग देखें तो हम कह सकते हैं आपसे कि भाई यहाँ पे दो चार्ज हैं, एक चार्ज है तुम्हारे पास प्लस फोर क्यू और एक है चार्ज प्लस क्यू, ठीक है। अब इसने कहा कि दोनों चार्जेस पॉजिटिव हैं, ए भी पॉजिटिव है, बी भी पॉजिटिव है, तो अपन लोगों को पता है कि आंसर सेकंड जोन में आने वाला है, ठीक है, आंसर जो है सेकंड जोन में आने वाला है, और थर्ड चार्ज क्यू इज टू बी प्लेस्ड सो दैट ऑल द थ्री चार्जेस आर इन इक्विलिब्रियम। तो हमने कहा ठीक है यहाँ से एक्स दूरी ले लो, यहाँ से एल माइनस एक्स दूरी ले लो, ठीक है, दूरी कितनी दे रखी है, न्यू तो एल दे रखी है, और यहाँ पर कैपिटल चार्ज क्यू को पुट कर लो, इसकी भी वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले मैंने इसको सी माना, तो समेशन ऑफ दी एफ सी मैंने जीरो करा, ठीक है, समेशन ऑफ दी एफ ए भी जीरो दे रखा है, समेशन ऑफ दी एफ बी भी जीरो दे रखा है, ये भी दे रखा है, ये भी दे रखा है, पर यूज अभी इसको करेंगे किस क्या करने के लिए, लोकेशन निकालने के लिए, ठीक है, लोकेशन निकालने के लिए। तो हमने कहा ठीक है, तो हमने कहा कि ऐसा है इस पर लग जाएगा ये तुम्हारे पास कितना एफ सी ए, और इस पर लग जाएगा ये तुम्हारे पास कितना एफ सी बी। इन्होंने कहा कि एफ सी ए इज इक्वल टू तुम्हारे पास एफ सी बी होगा, लेकिन इन्होंने कहा कि यहाँ पे हमें लोकेशन एंड द क्या नाम है मैग्नीट्यूड ऑफ द थर्ड चार्ज पूछा है और चार्जेस इक्विलिब्रियम पे, तो हमने कहा ठीक है के इंटू फोर क्यू इंटू कैपिटल क्यू अपॉन एक्स स्क्वायर के इंटू क्यू इंटू कैपिटल क्यू अपॉन एल माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, के इंटू क्यू स्मॉल क्यू स्मॉल क्यू, तो बचा फोर एल माइनस एक्स का होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ठीक, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी 2L माइनस 2X का होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, 2L माइनस 3X है, और ये हो गया 2L माइनस X इक्वल टू जीरो, तो X इज इक्वल टू हो गया है 2L अपॉन 3 और X इज इक्वल टू हो गया है 2L। अब सिंपल सी बात है, X वैल्यू 2L है, ये कैसे L से ज़्यादा हो गई जबकि अंडरलाइन करना है, तो इसका मतलब ये काउंट नहीं होगा और ये काउंट होगा, तो 2L बाय 3 आंसर आ जाएगा किससे, इसने कहा 2L बाय 3 किससे आ जाएगा, फ्रॉम तुम्हारे पास 4Q से आ जाएगा, ठीक। अगला सवाल, इन्होंने कहा कि इसमें इसका मैग्नीट्यूड भी बताओ, तो इसने कहा कि फॉर मैग्नीट्यूड, अगर अपन लोग को मैग्नीट्यूड निकालने का था, ठीक है, तो मैग्नीट्यूड के लिए समेशन ऑफ दी एफ ए हमने जीरो किया, अब जब समेशन ऑफ दी एफ ए हमने यहाँ पे जीरो किया तो क्या मिला हमको, जरा समझिएगा यहाँ पे, इसने कहा कि यार ये ए है, ये तुम्हारे पास सी है और ये तुम्हारे पास बी है, राइट, तो ये होगा तुम्हारे पास एफ ए सी, अभी तो हम पॉजिटिव मान के चल रहे हैं, ठीक है, और ये होगा एफ ए बी, है ना, हमने कहा ठीक है ये भाई कैपिटल क्यू है, ये तुम्हारे पास जो है यहाँ पे ये तुम्हारे पास फोर क्यू है और ये तुम्हारे पास क्यू है,
कहेगा ठीक है ये दूरी कितनी है, 2L by 3 की दूरी है और ये दूरी कितनी है, L by 3 की दूरी है। ठीक है, अब निकालते हैं जरा। तो इन्होंने क्या बताया, इन्होंने कहा कि समय माइनस एफ ए सी, ठीक है, माइनस ऑफ दी एफ ए बी इक्वल्स टू जीरो। तो इन्होंने कहा कि एफ ए सी इक्वल्स टू तुम्हारे पास एफ ए बी नेगेटिव में। ठीक है, उन्होंने कहा ठीक, उन्होंने निकाला एफ ए सी का मतलब 4Q इंटू कैपिटल क्यू अपॉन 2L by 3 का होल स्क्वायर माइनस ऑफ के इंटू क्यू इंटू 4Q अपॉन एल का स्क्वायर, राइट। ये पर्टिकुलर वैल्यू हमने निकाला, ठीक। 4Q से 4Q कैंसिल किया, K से K कैंसिल किया, क्यू इंटू 9 अपॉन 4L स्क्वायर और माइनस क्यू अपॉन एल स्क्वायर, एल स्क्वायर स्क्वायर कैंसिल हुआ, तो कैपिटल क्यू की वैल्यू हो गई माइनस 4Q अपॉन 9। ये हो जाएगा हमारे पास आंसर। सो एट अ डिस्टेंस ऑफ 4Q से 2L by 3, एक तो ये और ये माइनस 4Q by 3, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है आंसर। सो दिस पर्टिकुलर पेपर वॉज लिटिल बिट लेंदी, ठीक है, मैं खुद कह रहा हूँ कि ये लेंदी है, बल्कि मैंने 62 मिनट के अंदर पेपर सॉल्व कर दिया है 62 मिनट के अंदर, ठीक है। बट फिर भी ये पेपर थोड़ा सा लेंदी है, बस ये आपकी प्रैक्टिस के लिए था, ठीक है। तो इसमें अगर आपका 40 में से 25 प्लस भी स्कोर अगर आपका आ रहा है तो ठीक है, ठीक है। 25 से नीचे आ रहा है तो मतलब कंसेप्ट आपके वीक है, लेकिन 25 से ऊपर आ रहा है तो आपका जो है ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान दें, जिनका भी कम आ रहा है, जिनका आर अच्छा आ रहा है वो और मेहनत करें, ठीक। चलिए, थैंक यू।